हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल फिश पैराडाइज। ये मेरा बड़ा एक्वेरियम है। इस एक्वेरियम में ये पैरेट है, मेल पैरेट। ये छोटे वाली सेवरम है, एक वाइट कन्विक्ट है और एक ये जॉइंट किसिंग ग्रामी है। तो हमने और ये कुछ 2 कैटफिश हैं। तो मैंने पहले ट्राई किया था कि मैं इस मेल पैरेट का इस फीमेल पैरेट के साथ जो अपने एग्स की प्रोडक्शन कर रही है अभी, उसके साथ ब्रीडिंग कराई, लेकिन इन्होंने एग्स तो दिए लेकिन वो हैच नहीं हुए। तो सेकंड टाइम मैंने क्या कि क्रॉस ब्रीडिंग कराई है। क्रॉस ब्रीडिंग में क्या है, मेरा नीचे छोटा एक्वेरियम रखा हुआ है। इस छोटे एक्वेरियम में ये फीमेल पैरेट है और ये मेल टेक्सास है, मेल टेक्सास। इन दोनों की ब्रीडिंग कराई है और इनसे क्या हुआ है, इन्होंने एग्स दिए और एग्स के 4th डे वो हैच भी हो गए। मैं इन दोनों की वीडियो क्लिपिंग्स डाल दूँगा आगे एज अ प्रूफ। तो अभी आपको एक प्रूफ दिखाता हूँ कि बच्चे इसके ही हैं जो अंदर रखे हैं। मैं थोड़ा जूम भी करके दिखाऊंगा आपको। ये तो कैसे प्रोटेक्ट करने आती है जब आप इसे, ये देखो, ये काटने आती है। ये इसके एग्स हैं। इवन इसने जो मेल है टेक्सास का, उसको भी साइड में कर रखा है, उसको भी ज़्यादातर पास नहीं आने देती। तो मैं जूम करके दिखाता हूँ। अंदर इसके एग्स मिलेंगे आपको। ये इसके एग्स हैं और इसके बाद मैं वीडियो क्लिप्स डालता हूँ कि आप उन बच्चों को भी देख पाएंगे, छोटे छोटे बच्चों को तैरते हुए। ओके।